भैया मेरी ना गाड़ी का टायर पंचर हो गया, प्लीज चेक कर लो एक बार। मैडम ये तो पूरा टायर फट चुका है, चेंज ही करना पड़ेगा। अच्छा ठीक है, आप ये बताओ आपके पास कौन सा टायर है? मैडम ये C8 का लेटेस्ट टायर है, 4000 रुपए का, बोले तो लगा दूं। भैया वो तो ठीक है, पर आप ये पुराना टायर क्यों मुझे चिपका रहे हो, बता सकते हो आप? पुराना? अरे मैडम पिछले हफ्ते ही तो फैक्ट्री से आया है। पागल, किसी और को बुलाना भैया। 2021 का टायर है ये। जो लास्ट का 2 कोड है इस टायर में, उसका मतलब है कि ये किस साल में बना है, और पहले के जो 2 नंबर हैं उसका मतलब है किस हफ्ते में बना है। क्या कर रहे हो भैया, आपको नहीं पता क्या? मैडम आपको इतनी जानकारी कैसे है? क्योंकि मैं मनी माइंड को फॉलो करती हूँ। अब आप भी कर लो।